दोस्तों जो लोग नए नए यूट्यूब पे आए हैं और अपने चैनल पर कॉमेडी वीडियो, फनी वीडियो, रोस्टिंग वीडियो या फिर रिएक्शन वीडियो अपलोड करते हैं और वो अपने वीडियो पे जो साउंड इफेक्ट का यूज़ करते हैं, जो भी साउंड इफेक्ट का यूज़ करते हैं, उनके मन में एक डाउट है, हम जो साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं क्या इस पे कॉपीराइट आ सकते हैं? और हम जो साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं, साउंड इफेक्ट यूज़ करने के बाद हमारा ये वीडियो मोनेटाइज तो हो जाएगा ना? ये कुछ लोगों के मन में डाउट है। ऐसा कुछ कमेंट हमारे वीडियो पे आए हैं। तो दोस्तों अगर आपके मन में भी ऐसा कुछ डाउट है तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देख लेना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि आप जो साउंड इफेक्ट यूज करते हैं, कोई सा भी साउंड इफेक्ट हो सकते हैं, अगर आप अपने वीडियो पे यूज करते हैं क्या उस पर कॉपीराइट आएगा या नहीं आएगा, आपका चैनल मोनेटाइज होगा या नहीं होगा, और आपको कहाँ से डाउनलोड करना है कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट। ठीक है, फनी साउंड इफेक्ट हो, कोई सा भी साउंड इफेक्ट हो, आप कहाँ से बिना कॉपीराइट के डाउनलोड कर सकते हैं ये भी बताएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए। पहले बात करते हैं, आप जो साउंड इफेक्ट यूज करते हैं क्या इस पे कॉपीराइट आ सकते हैं? तो पहली बात दोस्तों, हाँ बिल्कुल आ सकते हैं। आप जो फनी साउंड इफेक्ट, कोई भी साउंड इफेक्ट अपने वीडियो पे अगर यूज करते हैं तो उस पर कॉपीराइट आ सकते हैं, क्योंकि वो आपका नहीं है। आगे वाला चाहे तो आपको कभी भी कॉपीराइट दे सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ वेबसाइट है जहां से आपको कॉपीराइट, बिना कॉपीराइट के साउंड इफेक्ट देते हैं। वो वेबसाइट आपको बिना कॉपीराइट के साउंड इफेक्ट देते हैं और वहां से अगर आप लेके अपने वीडियो पे यूज करते हैं तो आपको कॉपीराइट का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये तो डाउट क्लियर होगा कि आपको कॉपीराइट आ सकते हैं, क्योंकि आगे वाला कभी भी आपको कॉपीराइट दे सकते हैं, क्योंकि वो आपका खुद का नहीं है। अभी बात करते हैं कि आपको लेना कहाँ से बिना कॉपीराइट के। ठीक है, आपको बिना कॉपीराइट के लेना कहाँ से? देखिए, अगर आप बिना जानकारी के कहीं से भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपने वीडियो पे यूज करते हैं तो इसमें बहुत ज्यादा चांस रहते हैं कॉपीराइट आने का। ठीक है, तो आप कहीं से भी डाउनलोड करें, पहले आपको ये देख लेना है ये रॉयल्टी फ्री है या नहीं है। ठीक है, तो आपको कुछ वेबसाइट हम बताएंगे जहां पर आपको बिल्कुल ही कॉपीराइट फ्री मिल जाएगा। जो भी साउंड इफेक्ट आपको चाहिए, फनी साउंड इफेक्ट हो, कुछ भी साउंड इफेक्ट हो, हर तरह के साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा। ऐसा कुछ वेबसाइट आपको बताने वाले हैं। वहां से डाउनलोड करने से पहले दोस्तों आपको पहले थोड़ा सा ये चेक कर लेना है कि ये रॉयल्टी फ्री है या नहीं है। और अगर वो रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट है तो आपको कोई टेंशन नहीं लेना है, आपके वीडियो पे कभी भी कॉपीराइट का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और रही बात मोनेटाइजेशन का, तो दोस्तों मोनेटाइजेशन में कोई भी दिक्कत नहीं आते हैं। अगर आपके वीडियो पे कॉपीराइट नहीं आते हैं तो मोनेटाइजेशन में भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलिए दोस्तों, अभी आपको बताते हैं आपको डाउनलोड कहाँ से करना है। डाउनलोड करने के लिए बहुत से वेबसाइट है और उनमें से ऐसे वेबसाइट हम आपको बताने वाले हैं। अगर आप यहाँ से डाउनलोड करते हैं और अपने वीडियो पे यूज करते हैं तो 99% चांस कम रहते हैं आपके वीडियो पे कॉपीराइट आने का। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको 99% आपको जो साउंड इफेक्ट मिलेगा वो रॉयल्टी फ्री मिलेगा। चलिए एक एक करके आपको बताते हैं कि आपको कौन से वेबसाइट में जाना है। पहला तो है आपको pixel.com। ठीक है, आप गूगल पे जाकर सर्च करेंगे pixels.com। दूसरा है मिक्स किड। ठीक है, तीसरा है विडेवो, चौथा है विडेज। ठीक है, ये 4 वेबसाइट है जहां पर आपको हजारों में कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर बहुत से टाइप के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं कि कैसे यहाँ से हमें डाउनलोड करना है तो ये जो वीडियो है इस वीडियो को आपको देख लेना है। यहाँ पर मैंने बताया कि कैसे आपको डाउनलोड करना है। ठीक है, तो ये वीडियो एक बार देख लीजिए। इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए है और इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो पे जाइए, आपको देखने को मिलेगा कैसे आपको डाउनलोड करना है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके मन में जो डाउट था ये भी क्लियर हो गया होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे नए नए वीडियो हम आपके लिए बनाते रहते हैं।